हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज थी मंजीत की छुट्टी और मैंने उसे फंसा लिया था। मैंने उसे बोला कि मुझे तेरे हाथ की चिली पोटैटो और चाउमीन खाने हैं। जब घर में ही इतना अच्छा चाइनीज़ शेफ़ हो तो बाहर से मंगाने की क्या ज़रूरत है मुझे। तो मैंने कहा चल भाई लग जा काम पे। तो मुझे आज दो चाइनीज़ डिशेस मिलने वाली थी, मज़ा आ गया। और ये चाइनीज़ शेफ़ का ध्यान बातों में ज़्यादा था और छलनी गिरते गिरते बची। इसके बाद इसने पहले चाउमीन बनानी शुरू की और ये हो गई थी चाउमीन तैयार, बड़ी यम्मी लग रही थी। अब ये सर्व करते करते मेरी किचन की हजार कमियां निकाल रही कि तेरे पास ये नहीं है, तेरे पास वो नहीं है डालने के लिए। तो मैंने भी सोचा हटाओ, चाउमीन पे कंसंट्रेट करते हैं। और जी, चिली पोटैटो भी हो गए थे रेडी, बहुत ही यमी और टेस्टी बने थे। इफ़ यू लाइक माई वीडियो देन प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग।